क्या आपने कभी सोचा कि हम सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? अगर नहीं तो आइए जानते हैं विस्तार से। तो देखो, जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है। अब होता यह है कि जब हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर का हर मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी मसल रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। और जब हम सोते हैं तो हमारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं, तो मतलब फिर गले के मसल्स भी रिलैक्स होंगे। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होगा ये कि जब हवा अंदर जाएगी तो वो यहाँ जगह कम होने की वजह से प्रेशर बनाएगी, और उस प्रेशर की वजह से ये मसल्स वाइब्रेट होने लगेंगे और बस जनरेटर चालू।